नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मामा बेटी ब्लॉग्स। तो ये है आज का वेदर, प्यारा लग रहा है। और आज मैंने बनाया है पकौड़ी, पनीर की पकौड़ियाँ, और थोड़ी सी प्याज की भी बनाई थी मैंने। इनको ये ब्रेकफास्ट में बनाई थी और साथ में बनाई थी मैंने चाय। पकौड़ियों और चाय का आज ब्रेकफास्ट हुआ था हमारा। कभी कभी होता है, कभी कभी अच्छा लगता है। वैसे तो ज़्यादातर शेक्स वगैरह यही बनाती रहती हूँ, कभी बनाना शेक, कभी मैंगो शेक। तो इसके बाद काम वाम करके मैं गई थी मान्या के स्कूल लेने के लिए। उसके बाद मैं उसको ऑटो से लेके आई थी, ऑटो में बिठा के। उसके बाद करी थी मैंने फ्रिज की सफाई। मेरा फ्रिज बहुत गंदा हो गया था, तो आज मैंने चमका दिया था उसको अच्छे से। ये देखिए, मेरा फ्रिज अच्छे से चमक रहा है ना। तो बढ़िया तरीके से मैंने इसे चमका दिया। फ्रिज की सफाई करने के बाद हमने बनाया था डिनर। तो डिनर में आज था पानी वाली रोटी, चटनी और कुंदरू की सब्जी। सिंपल सा डिनर। तो इसी के साथ बाय बाय।